नमस्कार, मैं कृष्ण राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला रोड़ा, जिला ऊना, हिमाचल प्रदेश का छात्र हूँ। हमारे विद्यालय में नीति आयोग द्वारा अटल टिंकरिंग लैब स्थापित की गई है, जिसके द्वारा हमें अलग अलग प्रोजेक्ट बनाने के लिए प्रेरित किया जाता है, जिससे हमने प्रेरित होकर एक रेन अलार्म सिस्टम बनाया है, जिसमें सबसे पहले हमने आर्डिनो यूनो को जंबल वायर के साथ बजर, रिले और रेंज सेंसर के साथ जोड़ा है। फिर हमने आर्डिनो यूनो में कोडिंग की है। हमने इसको इस तरह बनाया है कि अगर कभी बाहर बारिश हो तो हमें अंदर पता चल सके कि बाहर बारिश हो रही है, ताकि हम अपना ज़रूरी सामान ढक सकें जो कि बारिश के कारण ख़राब हो सकता है। अब हम इसको पावर सप्लाई के साथ कॉन्टैक्ट करके बताएंगे। ये हमारा सिस्टम चल चुका है। जैसे इसमें पानी गिरा तो ये बजर अपने आप बजने लगा है।